वर्तमान समय आसी एक बड़ खबर पीड़िता मृत्यु पर परिवार लोक फेरार। दिल्ली एम्स रे चिकित्साधीन अवस्था बड़ंगा पीड़िता मृत्यु होता बेले पीड़िता परिवार लोक फेरार थिबा सूचना रही, जहां नहीं समस्त मन में अनेक प्रश्न उंकी मारुची। कौन यही घटना रे परिवार लोक संपुक्त थिले कि फेरार हो जाइछन्ति? एही भली अनेक प्रश्न एबे लोकंक मन को आसुची, किंतु एसबु नहीं कौन तथ्य सामना को आसी नहीं। गतकाली संध्या 6:22 रे शेष निश्वास त्याग करिसंती बड़ंगा पीड़िता। गत 19 तारिख रे घटितिला घटना। नुआ गोपालपुर गाँवर पीड़िता को किरोसिन पकाई पोड़ी देइथिले दुर्बृत्त। प्रथमे पिपिली डाक्तरखाना रे भर्ती होइतिले, परे भुवनेश्वर एम्स को होइतिले स्थानांतर, शेष में दिल्ली एम्स को होइतिले एयरलिफ्ट। घटना क्राइम ब्रांच जांच करुच्ची, किंतु वर्तमान समय जहाँ खबर रही पीड़िता मृत्यु होगा सह परिवार लोक केउ आड़े चली जाइछन्ति। तेबे केबे मिलिबो पीड़िता न्याय एवं किए एही घटना पछरे रही एबे भी ओडिशावासी अनै रहिछन्ति एही प्रश्नर उत्तर को।